मूसलाधार बारिश से नदी नाले उफान पर, नगर में कई स्थानों पर बाढ़ के हालात, घरों में भी भरा पानी। मूसलाधार बारिश से देवरी नगर सहित ग्रामीण क्षेत्रों में नदी नाले उफान पर आ गए। लगभग कई घंटों तक हुई बारिश के कारण नालों में पानी भरने से देवरी नगर में कई स्थानों पर जल जमाव एवं घरों में पानी भरने की घटनाएं सामने आईं। बारिश के कारण देवरी नगर का सुखचैन बेहाल है एवं झनकू नदी सहित नाले उफान पर रहने के कारण आवागमन बंद हो गया। नगर के कासखेड़ा मोहल्ला बाजार वार्ड में बारिश के कारण शिव प्रसाद प्रजापति का कच्चा मकान ढह गया, जिससे परिवार सड़क पर आ गया। ग्रामीण क्षेत्रों में बारिश से हुए बाढ़ के हालातों के कारण देवरी में कुछ मार्ग अवरुद्ध हो गए। कहाँ है आपका? आप कहाँ रहते हैं? कासखेड़ा मोहल्ला बाजार वार्ड। ये आपका मकान कैसे गिर गया? पानी गिरा। हाँ, और अभी तक आपकी कुटी नहीं आई है? सागर से परसराम साहू की रिपोर्ट, टीम बुंदेलखंड बुलेटिन झांसी।